तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक और नए ब्लॉग वीडियो में। मेरा नाम है अनीश कुमार शर्मा और मेरा घर पड़ता है बिहार के बेगूसराय ज़िला में। दोस्तों, अभी हम एक जगह पर आए हुए हैं। यहाँ पर जो है एक मुर्गा फार्म या अंडा फार्म बन रहा है, उसी को इस वीडियो में हम आप लोगों को दिखा रहे हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर आपको इसी प्रकार के वीडियोज़ देखने को मिलते हैं और मिलते रहेंगे।
तो इस ब्लॉग वीडियो में इतना ही। मिलते हैं आपसे फिर किसी और वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर फ्रेंड्स।